بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم برادران اسلام حاضرین مسجد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گزشتہ جمعوں سے اس آیت کریمہ کی روشنی میں بات ہوتی چلی آ رہی ہے اس آیت کریمہ میں اللہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو اور تم میں جو صاحب حکم ہیں ان کی بھی فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ پھر اگر تم کسی بات میں کسی مسئلے میں تنازع اختیار کر بیٹھو اختلاف کر بیٹھو فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ کسی بھی بات میں کسی بھی چیز میں کسی مسئلے میں تم آپس میں اختلاف کر بیٹھو فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ تو اس مسئلے کو لوٹاؤ اللہ کی طرف اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر اگر تم لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہو اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو اگر تم لوگ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تو تم ایسا کرو ذالک خیرون و احسن تاویلا یہی بہتر ہے یہی سب سے اچھی بات ہے یہی سب سے عمدہ ترین بات ہے اور یہ بہترین تاویل ہے یہ بہترین تاویل ہے کسی بھی مسئلے کا یہ بہترین حل ہے یہ شاندار اپائے ہے یہ نہایت ہی عمدہ اپائے ہے ہر مسئلے کے بارے میں
ہر موضوع کے بارے میں، ہر میٹر کے بارے میں یہی بہترین اپائے ہے۔ محترم بزرگوں، بھائیوں اور دوستوں، اللہ کی اطاعت کے بارے میں ہم نے اور آپ نے جانا کہ اللہ کی فرما برداری ہم کو کرنی ہے اور اس کے لیے ہمیں قرآن پاک سے اللہ کے حکم کو معلوم کرنا ہوگا، قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہوگی، قرآن پاک کے ترجمے کو پڑھنا ہوگا، قرآن پاک کی جو تفسیریں ہیں، مفسرین نے جو تفسیریں کی ہیں، ان میں ہمیں غور و فکر کرنا ہو، اور پھر قرآن پاک کے ذریعے اللہ پاک جو ہمارے دل و دماغ میں ڈالیں گے، ہم اللہ پاک کی طرف پوری طرح متوجہ ہو رہیں گے، اور اللہ قرآن پاک کے ذریعے دین کی جو باتیں ہمارے دل و دماغ میں ڈالیں گے انہیں ہمیں اختیار کرنا ہو۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی جو بات ہے، ہم نے اور آپ نے جانا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت بھی ہمیں کرنی ہے، اس لیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بغیر ہمیں کامل اسلام نہیں مل سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بغیر ہمیں قرآن پاک کی تفسیر حاصل نہیں ہو سکتی۔ قرآن پاک کا مطلب کیا ہے، مقصد کیا ہے، قرآن پاک ایک مسلمان سے کیسی زندگی کا مطالبہ کرتا ہے، اس کو جاننے کے لیے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو پڑھے بغیر، جانے بغیر، غور و فکر کیے بغیر ہم معلوم نہیں کر سکیں گے کہ اسلام کیا ہے اور ایک مسلمان کو کن اسلامی اعمال کو کس طرح سے انجام دینا ہے۔ قرآن میں اجمالی حکم ہیں، اجمالی احکام ہیں، مختصر طور پر حکم دے دیے گئے ہیں۔ اس کی مثال جیسے میں نے دی کہ نماز ادا کرو، نماز ادا کرنے کا حکم دے دیا، لیکن اس میں نماز کو ادا کرنے کے طور طریق تفصیل سے نہیں بتائے گئے، اجمالاً بھی نہیں بتائے، تفصیل تو بعد کی بات۔ میں یہاں تک عرض کروں، نماز کے لیے قرآن پاک میں صلاۃ کا لفظ آیا، صلاۃ، الصلاۃ، اور اسی لفظ کے ذریعے عربی کا لفظ ہے، اللہ نے ہم کو اور آپ کو نماز ادا کرنے کا حکم دیا ہے، اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ۔ اور یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، جگہ جگہ نماز کی جو بات فرمائی ہے الصلاۃ کے لفظ کے ساتھ فرمائی ہے، لیکن جب عربی کا لغت اور ڈکشنری ہم دیکھیں گے الٹ کر، تو یہ الصلاۃ کا لفظ ہی خالی نماز کے معنی میں نہیں ہے، مختلف معنی میں ہے۔ جب عربی ڈکشنری میں ہم دیکھتے ہیں کہ الصلاۃ کے معنی کیا ہیں، قرآن پاک عربی میں ہے، اس کا تو ترجمہ ہم کو جاننا پڑے گا نا، اور ترجمہ جاننے کے لیے ہمیں تو ڈکشنری کی مدد لینی پڑے گی، اور عربی لغت اور ڈکشنری میں ہم جب دیکھتے ہیں تو الصلاۃ کے کئی معنی لکھے ہوئے، الصلاۃ کے معنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھی پڑھنے کے ہیں، الصلاۃ علی النبی
الصلاه على النبي صلى الله عليه واله وسلم. तो यहाँ अस्सलात के मानी दरूद शरीफ पढ़ने के हो गए, और कहीं अस्सलात के मानी दुआ के भी होते हैं. अब मोमिनों के हक़ में जब अस्सलात की बात आएगी तो दुआ के मानी हो जाएंगे. सलातुल जनाजा, सलातुल जनाजा, जनाजे की नमाज़. तो हम जो जनाजे की नमाज़ अदा करते हैं तो वो जनाजा क्या है? उम्मीद के लिए दुआ के तौर पर है, उनकी मगफ़िरत की दुआ के लिए है. और जितने लोग जनाजे में शामिल हैं सबकी मगफ़िरत की दुआ के लिए है. तो वहाँ अस्सलात, कहीं अस्सलात के मानी दुआ के हो जाते हैं, कहीं अस्सलात के मानी दुरूद शरीफ के हो जाते हैं, कहीं अस्सलात के मानी नमाज के होते हैं. तो क़ुरान में जब अल्लाह ने हुक्म दिया अस्सलात, अकीमुस्सलात, नमाज को कायम करो, हम वहाँ क्या मानी लें, हम क्या तर्जुमा करें उसका? अकीमुस्सलात, हम तर्जुमा करते हैं नमाज को कायम करो, और वहाँ नमाज के अलावा दरूद शरीफ की बात का कोई तर्जुमा कर दे, वहाँ नमाज के अलावा कोई दुआ की बात का तर्जुमा कर दे मोमिनों के हक़ में, तो खाली डिक्शनरी के मदद से अगर कुरान का तर्जुमा किया जाएगा तो मानी कुछ के कुछ हो जाएंगे. अब कोई कहेगा कि कुरान ने हुक्म दिया है अकीमुस्सलात, सलात को कायम करो, तो उसका मतलब कुरान का ये कहना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद से ही पढ़ लिया करो, हो गई तुम्हारी नमाज. कोई कहेगा कि मोमिनों के हक़ में दुआ कर दिया करो, हो गई तुम्हारी नमाज. कोई कहेगा कि कहीं यकसू तन्हाई में बैठ करके असर झुका करके अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होकर कुछ दुआ कर लिया करो, ये हो गई नमाज. मालूम ये हुआ कि कुरान पाक में जो अस्सलात का लफ्ज़ कहा गया है नमाज के हक़ में, नमाज के बारे में, वहाँ डिक्शनरी से काम नहीं चलेगा. वहाँ हमें देखना पड़ेगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीमुस्सलात का क्या मतलब लिया और उस मतलब को किस तरह से अपनी ज़िंदगी में अदा करके दिखाया. तो हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कि अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात. तो अकीमुस्सलात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के मानी में ले रहे हैं और उस नमाज को अदा करके दिखला भी रहे हैं, अदा करके दिखला रहे हैं कि नमाज इस तरह से अदा करनी है. और हदीस शरीफ में हुक्म फरमा रहे हैं सल्लू कमा रअयतुमुनी उसल्ली, नमाज उस तरह से पढ़ो जिस तरह से मुझको पढ़ते हुए देखा है. पता ये चला कि अल्लाह का हुक्म हम कुरान शरीफ के ज़रिए मानेंगे, लेकिन कुरान शरीफ ने अल्लाह का हुक्म क्या दिया है, उसका क्या मतलब है, वो कैसे अदा होगा, उसकी कैफियत क्या होगी, उसका रंग रूप क्या होगा, ये बात बग़ैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जाने हमें पता ही नहीं चलेगा. तो अतीउल्लाह के लिए ज़रूरी हुआ कि अतीउर रसूल भी उसके साथ साथ लाजिम हो. बग़ैर अतीउर रसूल के अतीउल्लाह का हुक्म हम कैसे अदा करें हमें मालूम ही नहीं हो. तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, वातीउर रसूला, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी इताअत करो. तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत फ़र्ज़ है, ज़रूरी है, लाजिम है, वाजिब है. बग़ैर रसूल की इताअत के हम अल्लाह की इताअत का ढंग ही हमको नहीं मालूम होगा कि हम कैसे इताअत करें. अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत हम कैसे करेंगे हमको आपको मालूम हुआ कि क़ुरान में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के नक्शे को बयान किया गया, आपके आमाल के तौर तरीक नक्शे को बयान किया है क़ुरान पाक ने भी. तो वहाँ से भी हमको रसूल की इताअत का रास्ता मिलेगा, रहनुमाई मिलेगी. और हदीस शरीफ की किताबें जो हैं, बीसियों पच्चीसियों तीसों किताबें हैं, उनके ज़रिए से हमको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का तौर तरीक़ हमको हुक्म मालूम होगा.
और सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगियाँ जो हैं, जो काम उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया और आपने उस काम को होने दिया, मना नहीं फरमाया, तो उन चीज़ों के ज़रिए से भी हमें पता चलेगा कि हम कैसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करें। ये हमको और आपको मालूम हो गया। गुज़श्ता जुमों में मुख्तलिफ अंदाज़ से यही बातें आईं और बार बार मैं इसको रिपीट इसलिए कर रहा हूँ, कोई एक नुक्ता, कोई एक पॉइंट, कोई एक बात बयान करना होती है और ये चीज़ें आती हैं ताकि हमारे दिलो दिमाग में पूरी तरह ये बातें रच बस जाएं। ये उसूल हैं, दीन की बुनियाद हैं, ये इस्लाम की ज़मीन है। गुज़श्ता जुमे में मैंने अर्ज़ किया था कि इस्लाम की बुनियाद पाँच चीज़ों पर है, लेकिन इस्लाम की इमारत खड़ी जो हुई है पाँच बुनियादों पर, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, तो ये पांच बुनियादें कहाँ कायम की गई हैं? उसके लिए ज़मीन का होना ज़रूरी है ना, बग़ैर ज़मीन के हम पिलर कहाँ खड़ा करेंगे इमारत को बनाने के लिए। तो मैंने अर्ज़ किया था कि इस्लाम की जो ज़मीन है वो यही कुरान पाक है, और इस्लाम की ज़मीन जो है वो यही सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये ज़मीन होगी तभी इस्लाम कायम होगा, ये ज़मीन ही नहीं होगी तो इस्लाम फिर किस चीज़ का नाम है भाई? इस्लाम नाम किस चीज़ का है? मालूम यह हुआ, जब दुनिया में अल्लाह ने इस्लाम को नाजिल फरमाया, मुकम्मल फरमाया, और इस्लाम बरहक मज़हब है, तो यकीनन इस्लाम कायम है, इस्लाम की इमारत कायम है, और जब कायम है तो ज़रूर किसी ज़मीन पर कायम है, और वो ज़मीन क्या है? तो वो कुरान पाक है और वो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मालूम यह हुआ कि जब हम इस्लाम को मानते हैं, जब हम अपने आप को मुसलमान मानते हैं, तो फिर हमें कुरान को भी सद फीसद मानना पड़ेगा। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी 100% हमको मानना पड़ेगा। अगर कुरान ही को हम नहीं मानते, सुन्नत रसूल ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हम नहीं मानते हैं, तो फिर इस्लाम की ज़मीन ही हमने नहीं मानी। और जब इस्लाम की ज़मीन ही नहीं मानी तो हमारे नज़दीक तो इस्लाम की इमारत ही खड़ी नहीं रही है, फिर हम कैसे हम मुसलमान हो सकते हैं? इस्लाम का वजूद है, और इस्लाम के वजूद के लिए इस्लाम की ज़मीन भी मौजूद है। कुरान पाक बरहक है, उसके एक नुक्ते में भी फ़र्क नहीं आया है, और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज है। उसकी हिफाजत ही से कुरान की तफसीर हो सकती है, और उसकी हिफाजत ही से इस्लाम की ज़मीन कायम है, और हम इस्लामी आमाल हम अदा कर सकते हैं, करने के लायक हैं। अब यहाँ से जो बात अगली आ रही है, वह उलुल अम्र मिनकुम, और उनकी भी इताअत की बात चल रही है, लेकिन यहाँ अतीयू का लफ्ज़ नहीं कहा। इस बारीकी को बार बार मैं ज़िक्र करते आ रहा हूँ। अल्लाह की इताअत फ़र्ज है, रसूल की इताअत फ़र्ज है, और यही असली दो बुनियादें हैं, और इन्हीं बुनियादों से जो है ना कोई बात बनती है। एक से काम चलने वाला नहीं, खाली कुरान से काम चलने वाला नहीं, खाली सुन्नत से काम चलने वाला नहीं, दोनों ज़रूरी। और इसी से कनेक्टेड, इसी से कनेक्ट होकर के, इसी से मरबूत हो करके, वह उलुल अम्र मिनकुम है। उलुल अम्र मिनकुम की कोई अलग हैसियत नहीं है। अगर उलुल अम्र मिनकुम भी उसकी कोई हैसियत होती और फ़र्ज़ होता, उसी दर्जे का फ़र्ज होता, उलुल अम्र मिनकुम की भी इताअत फ़र्ज़ होती, तो वहाँ भी अलग से अतीउ का लफ्ज़ अल्लाह ज़िक्र फरमाते, लेकिन नहीं, उसको अत्फ कर दिया, रसूल की इताअत करो और उनकी भी जो तुम्हारे असहाबे हुक्म हैं, तुम्हारे हुक्म वाले हैं, हाकिम हैं। अब हाकिम कई तरह के हैं, बादशाह भी हाकिम, अमीरुल मोमिनीन भी हाकिम, उस्ताद भी हाकिम, माँ बाप भी हाकिम, बड़ा भाई भी हाकिम, पीर मुर्शिद भी हाकिम, इमाम साहब भी हाकिम। इनकी हमको इत्तबा करनी है, इताअत हमको करना है, लेकिन एक शर्त उसमें लगाया, वह उलुल अम्र मिनकुम। ये कब इताअत होगी? जब ये वैसा हुक्म दें जो हुक्म अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक हो, खिलाफ नहीं हो, तो इताअत होगी। इनका हुक्म अगर
अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ समझ में आए तो फिर इनकी इताअत नहीं होगी। अब यहाँ दो बातें आती हैं, क्या जो उलुल अम्र हैं अल्लाह रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ हुक्म देंगे? क्या इमाम साहब को हमने रखा है इमामत करने के लिए, तो ये इमामत अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक ही करेंगे कि उसके ख़िलाफ़ करेंगे? भाई ख़िलाफ़ तो करेंगे नहीं, ये ख़िलाफ़ नहीं करेंगे। पीर व मुर्शिद को हमने हाथ में हाथ दिया है, अपना पीर माना है, काहे के लिए माना है? इसीलिए तो माना है कि वो अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक चलते हैं और हमको भी चलाते हैं। क्या हमारे पीर साहब भी अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ चलेंगे? क्या वो ख़िलाफ़ चलेंगे? क्या नहीं, वो ख़िलाफ़ नहीं चलेंगे। अपनी नीयत से वो अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ नहीं चल रहे हैं। इमाम साहब भी अपनी नीयत अपने इरादे से अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ नहीं चल रहे हैं। हमारे उस्ताद भी अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ नहीं बता रहे हैं। हमारे माँ बाप भी हमें अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ नहीं बता रहे हैं अपने नीयत से अपने इरादे से। लेकिन हाँ, वो इंसान हैं, उनसे भूल हो सकती है, वो नबी नहीं हैं, रसूल नहीं हैं, आम इंसान है ना, वो तो उनसे भूल हो सकती है। उन्होंने सोचा है कि हम हुक्म जो दे रहे हैं अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक दे रहे हैं, लेकिन हमारी समझ में ये बात आ रही है, हमारे इल्म में बात आ रही है कि नहीं, ये जो हुक्म दे रहे हैं ये अपनी समझ से तो अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक हुक्म दे रहे हैं, लेकिन मेरी समझ से मेरे इल्म के दायरे में इनका हुक्म अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ जा रहा है। तो अब मेरे लिए उनकी इताअत करना लाजिम नहीं रहा, उनकी इताअत करना फ़र्ज़ नहीं रहा। जैसे अल्लाह की इताअत फ़र्ज़ था हमारे लिए, रसूल की इताअत फ़र्ज़ था, अब उलुल अम्र की इताअत इस पोजीशन में हमारे लिए उनकी इताअत करना फ़र्ज़ नहीं रहा। अब इसमें दो में से एक की गलती हो सकती है, या तो अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक इमाम साहब होंगे या हम होंगे, उनसे भी गलती हो सकती है, हमसे भी गलती हो सकती है। उन्होंने अपनी समझ से जो हुक्म दिया है वो समझते हैं कि अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक हुक्म दे रहा हूँ, मैं अपनी समझ से ये समझ रहा हूँ हैं कि वो अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक नहीं हुक्म दे रहे। ऐसी पोजीशन में हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि हम उनके हुक्म को माने, लेकिन उनका एहतराम करेंगे, उनका एहतराम लाजिम है। इसलिए कोई एक आम इंसान नहीं है, उनके पास कुछ है, अल्लाह ने कुछ शान और सिफत दी है, कुछ खूबियाँ दी है, तभी उनको इमामत के मसल्ले पे अल्लाह ने खड़ा किया है, तभी उनको इमामत। पीर व मुर्शिद की कोई बात अगर हमारी समझ में नहीं आती है, हम मुकल्लफ़ नहीं हैं कि हम उस बात को माने ही ज़रूरी तौर पर, हम मुकल्लफ़ नहीं हैं, लेकिन पीर व मुर्शिद का एहतराम हमारे लिए लाजिम है। इसलिए कि उनको खूबियाँ अल्लाह ने कुछ दिया है, तभी उनको हमारा पीर बनाया है, हमको उनका मुरीद बनाया है। भाई हम उनके पीर नहीं हैं, वो हमारे पीर हैं। तो जो बात उलुल अम्र की अल्लाह और रसूल के मुताबिक समझ में आए तो उसको मानना है, और जो बात हमारी समझ से समझ में आए कि नहीं ये तो ख़िलाफ़ बता रहे हैं, तो हम पर मानना लाजिम नहीं है। कोई ज़रूरी नहीं कि वो ख़िलाफ़ बता रहे हों, वो सही बता रहे होंगे, हम ही गलती पर होंगे, लेकिन चूंकि हमारी समझ में नहीं आया है, हमारी समझ में तो ये आया है कि वो गलत बता रहे हैं, अल्लाह और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ बता रहे हैं, हमारी समझ से वो ऐसे होना चाहिए, तो हम नहीं मानेंगे, हमारे लिए लाजिम नहीं है उनकी इताअत करना। लेकिन ऐसे मसले में अल्लाह ने क्या हुक्म दिया, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन, किसी मसले में तुम अगर इख्तलाफ कर बैठो, झगड़ बैठो, तनाज़ो टकराव हो गया, इख्तलाफ हो गया, तो फरमाया अब उस मसले को वहीं रोक दो, उस मसले को वहीं रोको, एक दूसरे पर हुक्म मत चलाओ, एक दूसरे की बेहुरमती मत करो, उस मसले को वहीं रोक दो। वो मसला जहाँ तक तुम समझ में आए अल्लाह और रसूल के हुक्म की रोशनी में, जहाँ तक तुम्हारी जो समझ में आ रहा है उसको तुम अपना लो, और जहाँ तक उनकी समझ में आ रहा है उसको वो अपना लें, और जहाँ तक उनकी समझ में आ रहा है उसको वो अपना लें।
लेकिन शर्त यह है कि सबकी नीयत यही होनी चाहिए कि भाई हम जो अपना रहे हैं हमारी समझ से ये समझ में आ रहा है कि अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक ये बात मुनासिब है, इसको हमने अपना लिया। आपको समझ में आया कि नहीं, अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक ये बात मुनासिब है, उसको आपने अपना लिया। उनको समझ में आया कि अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक ये बात मुनासिब है, लिहाजा उन्होंने उसको। यही वजह है कि चार मसलक हो गए, चार ही नहीं हुए, मसलक बहुत हुए थे। मसलक आज चार मौजूद हैं, ये चार बड़े बड़े मसलक आज मौजूद रहे, लेकिन मसलक तो बीसियों हो गए थे भाई। अब एक मौलाना सा आलिम है, इमाम है, नियत खालिस है, कोशिश है, जद्दोजहद है, सारी काविशों के बावजूद कुरान और हदीस की सुन्नत की रोशनी में एक मसला उन्होंने बयान किया। उधर भी एक इमाम है, दूसरे इमाम है उन्हीं के दर्जे का, थोड़ा सा 19-20 उनके शागिर्द ही हैं। बाज़ वक्त शागिर्द भी इतने बड़े मकाम को पहुंचते हैं कि उस्ताद के शाना बशाना तकरीबन हो जाते। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दो शागिर्द इतने खास हुए, इमाम अबू यूसुफ़ के उनको दायां बाजू उनका कहा जाता है, एक इमाम अबू मोहम्मद हुए कि उनको बायां बाजू कहा जाता है। अब बाज़ मसले में शागिर्दों ने इख्तलाफ किया अपने उस्ताद से और कहा कि उस्ताद, आपका उस्ताद होना सर आँखों पर और काबिल क़द्र काबिल एहतराम, लेकिन मसला जो आप बयान कर रहे हो मसला सही नहीं मालूम हो रहा है, हम जो बयान कर रहे हैं ये सही मालूम हुआ। उस्ताद ने कहा कि तुम ठीक कहते हो। सबका मशवरा होने का बाद थप्पा लगा दिया कि फतवा दिया जाएगा इमाम अबू यूसुफ के मसले पर और हनफी फतवा कहलाएगा, इमाम अबू हनीफा के फतवे मसले पर फतवा नहीं दिया जाएगा। कभी ऐसा हुआ फतवा इमाम मोहम्मद के हुक्म पर दिया जाएगा इमाम अबू हनीफा के हुक्म पर नहीं, कभी इमाम जफर के हुक्म पर फतवा दिया जाएगा इमाम अबू हनीफा के नहीं, लेकिन सारे फतवा हनफी मसलक ही का कहलाए, इसलिए कि उस्ताद वो थे। तो होता है ऐसा। तो चार मसलक हो गए जो आज मौजूद हैं, हुए तो बहुत से मसलक, लेकिन वो सब अब चार मसलक की शक्ल में है, हनफी शाफई मालिकी हम्बली। और हमारे सलफ़ी हजरात जो हैं अहले हदीस कहलाते हैं या गैर मुकल्लिद कहलाते हैं, इनका मुस्तकिल एक अपना नुक्ता नज़र है, इनका मुस्तकिल अपना एक नुक्ता नज़र है। ये भी इनकी भी नीयत यही है कि साहब हम कुरान और हदीस के मुकल्लफ हैं, हम 100% इमाम अबू हनीफा के मुकल्लफ नहीं हैं, हम कुरान हदीस के 16 आना मुकल्लफ हैं, हम जो है ना 100% इमाम शाफई के मुकल्लफ नहीं हैं। किसी के हम मुकल्लफ 100% नहीं हैं, चनांचे वो इख्तलाफ़ करते हैं। कोई मसला अगर अहले हदीस हजरात को इमाम अबू हनीफा का सबसे बेहतर मालूम होता है तो उसको मानते हैं, कोई मसला इमाम शाफई का सबसे बेहतर मालूम होता है उनकी समझ से वो भी कुरान और हदीस ही में गौर व फिक्र करते हैं, उनकी समझ से ऐसा है तो उसको मानते हैं। तो इसमें कोई लड़ाई नहीं है, कोई झगड़ा नहीं है। कुरान ने तो सारे झगड़े को बना कर दिया है, बंद कर दिया, कहा लाजिम है अल्लाह की इताअत और लाजिम है रसूल की इताअत। उलुल अम्र का मसला जहाँ तक आता है, तुम देखो तुम्हारी समझ में आए कि जो हुक्म दे रहा है, जो मसला बता रहा है, ये अल्लाह और रसूल के मुताबिक तुम्हारी समझ से है तो मान लो, तुम्हारी समझ से नहीं है तो तुम उसके मानने के मुकल्लफ नहीं हो, तुम इख्तलाफ कर सकते हो। उनकी भी नीयत खालिस है, उन्होंने इल्म की रोशनी में ढूंढा है, खंगाला है, तुम्हारी भी नीयत खालिस है, तुम भी इल्म की रोशनी में ढूंढो और खंगालो। तो उस दर्जे का हाँ, तो कौन किससे भाई इल्म में कौन किससे मुकाबला करेगा। एक बगदादी कायदा पढ़ने वाले बच्चे को हम एक आलिम दीन से ला के सामने कर दें कि ये भी पढ़े हुए हैं, पढ़ते हैं आज भी, और तुम भी पढ़े हो, तुम भी पढ़ते हो आज, वो तुम इनसे मुकाबला करने का हक रखते हो, तो ये कितनी बड़ी नादानी की बात हुई, ये कितनी बड़ी नादानी की बात है। कहाँ इमाम अबू हनीफा, कहाँ इमाम शाफई, कहाँ इमाम मालिक, कहाँ इमाम अहमद इब्न हम्बल, और कहाँ मैं अमानुल्लाह, किस खेत की मूली हूँ मैं किस खेत की मूली हूँ। हर आदमी अपने अपना गरीबान में झांक करके टटोल सकता है। तो मेरे भाई, तो ये है फाइन तनाज़ा तुम फी शई इन। अब इसमें एक इशारा मैं दे रहा हूँ, अगले हफ्ते बयान होगा, इशारा ये देना चाहता हूँ, इसमें गौर कीजिए, अल्फाज देखिए कुरान पाक के, फ़इन तनाज़अतुम व उलुल अम्र मिनकुम व उलुल अम्र मिनकुम। पहली बात तो कही उलुल अम्र, उलू का लफ्ज़ जमा का सेगा है, वाहिद का सेगा
जमा का सेगा है, यानी मालूम हुआ हुक्म देने वाले जो तुम्हारे दरमियान होंगे, अल्लाह और रसूल के बाद जो तीसरा जो आ रहा है ना हुक्म देने वाला, एक नहीं होगा, वो कई एक हो सकते हैं, कई। हमें माफ़ कीजिए, कहने दीजिए, इल्म की रोशनी में बात हो रही है, किसी तासुब की बात नहीं हो रही है, इल्म की रोशनी में बात हो रही है, कुरान और हदीस की रोशनी में। 5-6 हफ्तों से इसी आयत करीमा को हम बार बार रिपीट कर रहे हैं, कुरान ये कह रहा है जमा का सेगा, तुम में से हुक्म देने वाले जो लोग हैं, जो लोग हैं यानी कई हैं, एक नहीं है। हमारे शिया भाई जो हैं, शिया भाई वो भी मुसलमान हैं, काफिर नहीं है, वो इधर नहीं है, शिया लोग हैं ईरान में, हैं लखनऊ में, हैं इधर भी हैं, हुसैनगंज साइड में हैं लोग, शिया है ना भाई, वो सुन्नी नहीं, वो शिया है, वो भी अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं। और तीसरा दर्जा वो किसको देते हैं? इमाम को देते हैं, उनको हुज्जत मानते हैं। जैसे जैसे अल्लाह से गलती नहीं होगी, अल्लाह का हुक्म 16 आना मानने का, और रसूल से गलती नहीं होगी, रसूल का हुक्म भी 16 आने मानने का, शायद उनके नज़दीक इमाम का भी वही दर्जा है कि इमाम से भी गलती नहीं होगी, 16 आना इमाम के हुक्म को मानने का। यही बात गलत हो जाती है। अगर ऐसा है कि इमाम से गलती नहीं होगी, फिर कुरान उनसे इख्तलाफ़ करने की बात क्यों करता है? फ़ैन तनाज़ातुम वाली बात कुरान क्यों कर रहा है? कुरान को तो वो भी मानते हैं, कोई दूसरा कुरान उनके यहाँ नहीं है, यही कुरान उनकी मस्जिदों में मैंने खुद देखा, इसी कुरान को मानते हैं मेरे भाई। एक बात वो कहते हैं, तीसरा मकाम इमाम को है, और पूरी दुनिया में शीयत का इमाम एक वक्त में एक ही हो सकता है, उनका ये मसलक। हमारे यहाँ ये मसलक नहीं है, हमारे यहाँ 4 इमाम है भाई, शाफई हम्बली 4 हैं, जिसको मानो एक को मानो किसी। हमारे पीर मुर्शिद भी हमारे इमाम हैं, हमारे इमाम साहब भी हमारे इमाम हैं, हमारे वालिद साहब भी हमको हुक्म दे सकते हैं, हमारे उस्ताद भी हमारे, उनके यहाँ ये है कि तीसरा दर्जा इमाम को है, और इमाम उनके नज़दीक सबसे पहला इमाम कौन? तो शियों के नज़दीक हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, चलिए खुलफ़ाए राशिदीन। दूसरा इमाम हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु, चलिए सहाबी रसूल नवासे रसूल। तीसरा इमाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, चलिए सहाबी हैं और नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतहाई बुलंद मकाम है, लेकिन न हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु नबी थे, और न इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु नबी थे, और न इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु नबी से, उनसे चूक हो सकती है और हुई है, कम हुई है, किसी किसी से ज़्यादा हुई है, उनसे कम हुई, लेकिन हो सकती है। वो 100% जो है ना, उनकी बात मानने का हुक्म फ़र्ज़ नहीं है। अगर होता तो तनाज़ो वाली बात कुरान फिर नहीं कहता, और वाहिद का सेगा इस्तेमाल करता कि अल्लाह और रसूल, और उसके बाद तुम्हारा इमाम, अब खोजो कौन तुम्हारा इमाम है। और शिया कहते कि अली हमारे इमाम हैं, तो कहते कि आप सही कह रहे हैं, जब एक ही इमाम की बात है तो अली हो सकते हैं इमाम, लेकिन यहाँ एक बात नहीं आ रही। वह उलुल अम्र मिनकुम, उलुल अम्र मिनकुम जमा का सेगा, और इससे भी बढ़कर के मैं अर्ज़ कर दूँ, मिनकुम का लफ्ज़ आया, मिनकुम तुम में से, उलुल अम्र जो होगा, हाकिम जो होगा ना, वो तुम में से होगा, तुम्हारे जैसा होगा। फ़र्क ये होगा कि वो इल्म में अपने जो है ना अजीम होगा, लेकिन और कोई चीज़ उसको ख़ानदान की वजह से नहीं होगा, किसी नस्ल की वजह से नहीं होगा, किसी ख़ास तबके की वजह से नहीं होगा, उसका मर्तबा जो है ना वह इल्म की बुनियाद पे होगा, और कोई चीज़ बुनियाद नहीं होगी, तुम में से होगा जी। अगर हिंदुस्तान वालों, तुम में से हो सकता है, और वहाँ शियत का क्या अकीदा है, वो इमाम जो होगा हर ज़माने में जो होगा, वो अहले बैत से होगा, आले रसूल से होगा, हज़रत अली की नस्ल से होगा, उन्हीं के नस्ल में होगा। 12 इमामों का जो तसव्वुर और सिलसिला उनके यहाँ है, वो नस्ली और मौरूसी एक चीज़ उन्होंने कायम कर दी है। मिनकुम के ख़िलाफ़ ये बात जाती है, ये बात बिल्कुल मिनकुम के ख़िलाफ़ जाती है। जब आप कुरान को मानते हैं, मिनकुम को मानते हैं, तो मिनकुम का तकाजा ये है कि वो कोई भी इमाम हो सकता है, चाहे वो हिंदुस्तान का हो, चाहे वो किसी नस्ल का हो, किसी भी वो रंग का हो, शर्त ये है कि कुरान का मुकम्मल उसके पास इल्म होना चाहिए, और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकम्मल उसके पास इल्म। यहाँ से जाकर शियत का अकीदा डैमेज हो जाता है,
शीयत का जो अकीदा है, शीयत के अकीदे की जो इमारत है, यही जा कर के तीसरे नंबर पे डैमेज हो जाती है। मेरे भाइयों, ये सारा कुछ मैं बयान इसलिए करता, मुझे आकर के निखार करके दिखलाना है कि सही मानों में हक क्या है, सही मानों में हक क्या है। हम हक के मुतलाशी हैं, हमको हक चाहिए। अकेले हमें कब्र में जाना है, अकेले वहाँ जवाब देना है। सही मानों में हक को हम पकड़ करके थाम करके ले गए हैं, हक पे अपनी ज़िंदगी को हमने गुजारा है, वहाँ हम कामयाब होंगे। और किसी तासुब का शिकार हम होकर के जा रहे हैं, कोई तासुब हमारे वहाँ किसी काम भी नहीं आ सकता है मेरे भाई। ये मुझे अर्ज करना है। धीरे धीरे और भी मसालिक के बारे में ये बात आएगी। इल्म की रोशनी में अल्लाह से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको सही मानों में इस्लाम को समझने, उस पर कायम रहने और उसी को फैलाने, उसी को समझाने की तौफीक और आसानी बख्शें, और अल्लाह पाक कबूलियत अता फरमाएं। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आशिक हूं मैं सहाबा का, अहले बैत का खादिम हूं, प्यार मुझे इस बंधन से।